आज इस वीडियो को देखने के बाद आपको ये अंदाज़ा हो जाएगा कि हमारी प्रकृति यानी नेचर कितना ज़्यादा कमाल और यूनिक है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको नेचर के कुछ बड़े बड़े करिश्मों से जानू करवाने वाला हूँ। नंबर 1, जाइरोमित्रा स्कुलेंटा। ज़्यादातर लोगों को तो पहली बार देखने से लगेगा कि ये कोई दिमाग है जो ज़मीन से निकलता है या फिर ज़मीन पर पड़ा हुआ है, लेकिन दोस्तों मैं आप सभी को बता दूं कि ये कोई दिमाग नहीं बल्कि एक टाइप की फंगस है, और ये भारी मात्रा में गर्मी के सीजन में यूरोप और नॉर्थ अमेरिका में पाई जाती है। लेकिन ये इतनी ज़्यादा जहरीली होती है कि आप सोच भी नहीं सकते। कई बार तो इसकी जहर इतनी ज़्यादा पावरफुल होती है कि इसको हाथ लगाने से ही आपकी मौत हो सकती है। ये सोच ही सकते हैं आप नेचर का कितना बड़ा करिश्मा है। नंबर 2, रेनबो ट्री। पेड़ तो वैसे सभी नॉर्मल होते हैं, लेकिन दोस्तों ये कमाल के पेड़ हैं जो पूरी तरह से रंग बिरंगे रंगों में रंगे होते हैं, और ये नेचुरली शुरू से ही रंग बिरंगे होते हैं। और इनकी सबसे खास बात ये होती है कि किसी भी नॉर्मल पेड़ के मुकाबले ये 3 गुना तेजी से बड़े होते हैं। ये कमाल के पेड़ आपको फिलीपींस में देखने को मिलेंगे, जिसके चलते इस देश में हर साल करोड़ों लोग घूमने जाते हैं। और सही में अगर आप इन्हें देखेंगे पहली बार तो आपको ये किसी चमत्कार से कम नहीं लगेंगे। ये बेहद ही कमाल की नेचुरल होने वाली घटना किसी बड़े अजूबे से कम नहीं है। नंबर 3, वोल्केनो मिरेकल। इस खूबसूरत और कमाल नज़ारे के समय ज्वालामुखी के फटने के समय ही इस पर जोरदार बिजली गिरती है, और कई बार तो ऐसा भी होता है कि ज्वालामुखी से भी खूबसूरत बिजली की लाइनें निकलती हुई दिखाई देती हैं, जो देखने में आपको काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव लगेंगी। हालांकि अगर आपका दिल कमज़ोर है तो आप इससे काफ़ी ज़्यादा डर सकते हो। नंबर 4, अब्राहम लेक। बहुत सारे लोग तो इसे पूरी दुनिया की आज तक की सबसे ज़्यादा खूबसूरत झील कहते हैं। ये कमाल और बेहद ही गजब की लेक आपको कनाडा में देखने को मिलेगी, और अगर आप अभी कनाडा में हो तो यार इस लेक को ना जरूर देखना, आपके पास अच्छा खासा मौका है। इसकी सबसे हैरानी वाली बात यह है कि जब इसमें पौधे जब मीथेन गैस को छोड़ते हैं तो सर्दियों में ठंड के चलते वो बर्फ के साथ जम जाती है, और यही तो बनाता है दोस्तों इसको ब्यूटीफुल और सबसे कमाल की लेक। इसका नज़ारा सही में यार द बेस्ट है। आप इनमें से कौन सी खूबसूरत नेचुरल घटना के दीवाने हैं, मुझे नीचे कमेंट में राय ज़रूर देना, और ऐसी वीडियोस आनी है तो अपने खुद के चैनल टेक प्रो को सब्सक्राइब कीजिए।